देश भारत में एक ऐसी भी ट्रेन है जो 500 किलोमीटर से भी ज्यादा का सफर बिना रुके ही तय करती है। काफी लोग को भारतीय रेलवे से शिकायत रहती है कि जैसे ही ट्रेन स्पीड पकड़ती है वैसे में स्टेशन आ जाता है और ट्रेन रुक जाती है। तो चलो जानते हैं ऐसी कौन सी ट्रेन है जो लगातार 500 किलोमीटर तक चलती है और बीच में आने वाले किसी भी स्टेशन पर नहीं रुकती। बता दें कि एक ट्रेन दिल्ली से लेकर केरल राज्य तक जाती है। इस ट्रेन का नाम है निजामुद्दीन त्रिवेंद्रम राजधानी एक्सप्रेस। ये ट्रेन एक बार स्टेशन से चलने के बाद 400 किलोमीटर तक एक भी स्टेशन पर नहीं रुकती और राजस्थान के कोटा से गुजरात के वडोदरा तक ये ट्रेन 528 किलोमीटर का सफर बिना रुके करती है। और एक ट्रेन स्पीड के मामले में शताब्दी एक्सप्रेस से भी तेज ट्रेन